खांसी, बुखार और जुकाम के आसान उपाय। हल्दी वाला पानी पिएं। एक गिलास गर्म पानी में एक चुटकी हल्दी डालकर पिएं। ऐसा आपको दिन में 3 से 4 बार करना है। गर्म पानी की भाप लेने से भी खांसी, बुखार और जुकाम सब ठीक हो जाता है। भाप में जड़ी बूटियां डालेंगे तो और भी जल्दी ठीक होंगे। सौंफ, तुलसी, लौंग, इलायची, इनमें से जो भी आपके पास हो वो सब आप डालकर गर्म पानी में भाप लें। और जब भी मौसम बदले तो दूध, दही, चावल, ठंडा पानी ये सब ना लें और हो सके तो मौसम बदलने पर व्रत रखें। इससे आप स्वस्थ रहेंगे। ऐसी और वीडियोस के लिए सब्सक्राइब और फॉलो करें।